अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस जगह पर मौजूद हैं और जो वाकयात हम सुनकर यहाँ पर आए हैं, हमारे साथ बुज़ुर्ग मौजूद हैं, इन्हीं के साथ और इनकी फैमिली के साथ जो भी वाकयात चल रहे हैं ये अपनी ज़ुबानी सुनाएंगे, तो इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा नाज़रीन, मैं ना इनके साथ पंजाबी में बात करूँगा, क्योंकि हो सकता है हमारे काफ़ी व्यूअर्स को उर्दू समझ नहीं आती, तो उनके साथ ज़रा माजरत के, क्योंकि इनके साथ ज़रा कंफर्टेबल है पंजाबी में बात करना। अच्छा अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, तुसी दसो कि इत्थे की मामला चल रहे हैं तुहाडे नाल? की सर, इत्थे साडा एक बुज़ुर्ग सी तकरीबन 100 साल तो उत्ते उम्र, 110 105 इत्थे उम्र 100 तो उत्ते ही सी। अच्छा, वो 2 साल हो गए ने गुजर गए ने, उस पहले उहदे कोल आउंदियां सन पिंड दे लोक, आसे पासे दे लोक तवीत आगा जो दम दरूद करा के चले जांदे सन। अच्छा, हूँ 2 साल तो जो गुजर गया ना, उस दिन तो बाद सानू इस घर बहुत ज़्यादा टेंशन है, मतलब एवें नुकसान साडा होया रहिंदा है, इस तरह ही मतलब सफाई थोड़ी जी ना हो तो सानू टेंशन बन जाती, साडे बच्चे डरते ने, सानू परेशान कर दियां ने। ते तुहाडे कहन दा मतलब है कि जदों दे बुजुर्ग पर्दा कर गए ने, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਉਹ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਸਲੇ ਮਸਾਇਲ ਹੱਲ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਦਾ ਪਰਦਾ ਕਰ ਗਏ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਮਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਮਸਲਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਅੱਛਾ, ਹਾਂਜੀ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਵੀ ਇੱਕ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਹਾਂਜੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਿਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀ ਕੀਤੇ ਨੇ? ਬਸ ਭੰਨ ਤੋੜ ਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਭੰਨ ਤੋੜ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਸਫਾਈ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ। ਸਫਾਈ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤਾਂ ਸਫਾਈ, ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਇਸ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਸਫਾਈ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਰਦੇ? ਸਫਾਈ ਤੇ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਨੇ ਵੀ ਐਵੇਂ ਲਾ ਲਓ ਕਿ ਪ੍ਰੀਤੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਘਰ 'ਚ ਛੋਟਾ ਪਿਸ਼ਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ, ਖਾਸ ਕਰ ਇਸ ਸਾਈਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਮਰੇ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਪਿਸ਼ਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਪਿਸ਼ਾਬ, ਪਿਸ਼ਾਬ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਅਲੱਗ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਨਹੀਂ? ਬੱਚੇ ਨੇ ਨਾ, ਹੁਣ ਬੱਚੇ। ਅੱਛਾ, ਬੱਚੇ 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 ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਆ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇਖ ਲਓ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਾਕਿਆ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਦੇਖ ਲਓ। ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ, ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਮਨਾ ਕਰ ਤੇ ਚਲੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਿਸਟਮ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ? 2 ਸਾਲ ਤੋਂ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਇੱਥੇ? ਜੀ ਰਹਿੰਦੇ, ਮੁੜੋ ਮਜਬੂਰੀ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਇੱਕ ਮਜਬੂਰੀ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਉਹ ਕਮਰਾ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਿਰਫ ਸਿਵਾਏ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਜੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਜਾਣਾ 10 ਮਿੰਟ ਜਾਵਾਂ, ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਜਾਵਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਧਰ ਬੱਚਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਡਰਦਾ, ਡਰਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੱਚੇ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਆ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇਖ ਲਓ। ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਮਨਾ ਕਰ ਰਹੇ, ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਆ ਜਾਣਾ, ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਤੋ ਕਿਆ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ? ਚਲੋ ਖੁਰਮ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਵੇਖ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਸਫਾਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਫਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਵੇਖ ਲਓ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਅਤੇ ਅਗਾ ਵੇਖ ਲਓ ਮਾਲੂਮਾਤ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਸਫਾਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਜੀ ਜੀ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ। ਚਲੋ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ, ਹੁਣ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਹੈਗੇ ਹੋ ਫਿਰ ਸਾਰਾ? ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਚੱਲੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੋ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਜਾਣੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਬਾਈ। ਠੀਕ ਹੈ।
आपने पिछले सारा वाकया तो सुन लिया जो इन घर वालों के साथ मामला पेश आ रहे हैं, तो हम अपनी इन्वेस्टिगेशन को स्टार्ट करते हैं और एक्सपीरियंस करके देखते हैं। चले खुरम। हाँ जी। अच्छा, एक और चीज़ अभी मेरे फ्रेम में ना, जो बुज़ुर्ग हैं इस जगह पे, इस जगह के जो मालिक हैं, वो नज़र ही आ रहे हैं बाहर गेट में खड़े हुए हल्का सा, क्योंकि वो बाहर ही खड़े हैं। जी, मैं ये बात इसलिए यहाँ पे कवर कर रहा हूँ कि हमारी एक एपिसोड में इसी तरह घर के जो फ़र्द थे, ये आवाज़ें आ रही पीछे। जी, ये बकायदा किसी के चलने की आवाज़ें आ रही। अच्छा, तो मैं ये बात कर रहा था कि उस एपिसोड में हमारे जो है ना वो बुज़ुर्ग, इसी तरह जो घर के अफराद थे, वो गेट के बाहर खड़े हुए नज़र आए हैं। तो अक्सर लोग एतराज़ करते हैं जी कोई गेट के बाहर नज़र आया, तो वो हमने मेंशन भी किया है उसी एपिसोड में हमने मेंशन किया है कि जो घर के अफराद हैं वो बाहर हैं। तो मैंने अभी ये दोबारा ये चीज़ क्लियर कर दी है कि वो बाकायदा बाहर खड़े हैं और हमारा जो है वो वेट कर रहे हैं। पीछे एक दो एपिसोड में मैंने सुना था, क्योंकि मैं तो गया नहीं था शूट में आपके साथ, तो उधर भी आपने बोला कि वो उधर के रहने वाले आ गए थे, मतलब कि सोसाइटी की जिधर आपने शूट किया था। हाँ जी, हाँ जी। तो लोगों ने समझा कि इनके साथ कोई तीसरा बंदा होता है, तो ऐसे ही जिधर हम शूट करते होते हैं, जिन्होंने हमें बुलाया होता है वो हमारी सिक्योरिटी के लिए घर के बाहर खड़े होते हैं, ताकि कोई ऐसा मामला पेश आता है वो दौड़ के आए और हमारी मदद कर सके। ये खुरम, आवाज़ सुन रहे हैं आप? अच्छा, एक और चीज़, आज बाहर की आवाज़ें भी मिक्स होंगी जी, तो लेकिन शाहिद अभी बोलते हुए दो तीन दफ़ा अंदर से आवाज़ें आई हैं बकायदा। कुछ जो हैं लोकेशंस हमें इस किस्म की मिलती हैं जो वीरान होती हैं, और कुछ लोकेशंस इस किस्म की होती हैं जो आबाद होती हैं। ये आबाद है, इस जगह पर इस घर के अफराद रहते हैं और वो इन चीज़ों को बकायदा झेल रहे हैं या उनके साथ बकायदा रह रहे हैं। शायद ये रिकॉर्ड किया था आपने प्रॉपर? जी। शाहिद, मैं उस वक्त ये चीज़ नोट कर रहा था कि जब यह चारपाई गिरी थी तो ये बिल्ली का बच्चा भी उसी वक्त वहाँ से निकला है। हाँ खुरम, बिल्कुल मैंने देखा कि जैसे ही चारपाई नीचे गिरी है, कोने से बिल्ली का बच्चा वही निकला। ठीक है। अल्लाह अकबर। बुज़ुर्गों ने ना एक बात बड़े तंजिया अंदाज में कही थी उठते हुए, कि हम सफाई जो है ना वो इनकी वजह से करते हैं, और मैं कोशिश करूँगा कि जो बातें उन्होंने कही हैं शाहिद, मैं वो सारी रिपीट करूँ उर्दू में, क्योंकि बहुत सारे जो हमारे व्यूवर्स हैं वो पंजाबी नहीं समझते। अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर।
ये कहाँ से आया? पता नहीं, कोई शायद इधर पड़ा हुआ था। ये तो ऐसे जैसे गुस्से का इजहार नहीं किया। हाँ, आपने बात की है ना कि बुजुर्ग ने भी तंजिया अंदाज में बोला है। हाँ, जी देखे हमने सफाई की है फिर भी हमसे खुश नहीं है। हाँ, उसी टाइम पीछे से आई आवाज और ये उड़ के उधर से आया। ये पड़ा कहाँ हुआ था? मेरे ख्याल से इधर ही पड़ा होगा। नहीं, मेरी नजर नहीं पड़ी। नज़र तो मेरी भी नहीं पड़ी। ये ओए शाहिद जी, बिल्कुल मेरे पास है यार, बिल्कुल मेरे पास है। ये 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 ओए शाहिद, बिल्कुल मेरे पास है यार, बिल्कुल मेरे पास है। ये खुरम एक बात, क्योंकि उन्होंने बोला कि ये सफाई पसंद है, लेकिन ये खुद देखें आप। ये अल्लाह अकबर, शाहिद ये आप जो बात कर रहे हो ना कि खुद वो सफाई पसंद है, और मैं समझ गया हूँ आपकी बात, लेकिन ये जो बात है ना कि खुद गंद फैलाया, जो आपके कहने का मतलब ये है, ये गुस्से का इजहार है। बेसिकली उनको गुस्सा है इस वक्त, और ये बात उन्होंने खुद बता दी थी कि देखो ताडे आन तो पहले ही। अच्छा, मुझे लगा कोई है इधर। तोड़े आन तो पहले जड़ा है ना, इन्होंने गुस्सा चढ़ गया। हाँ जी, और ये देखें 14 अगस्त की सेलिब्रेशन जो है वो बच्चों ने की हुई है, झंडियाँ और झंडा भी लगा हुआ है। ठीक है, सबसे बड़ी बात यह है कि शाहिद मैं दाद देता हूँ ऐसी फैमिली को जो बाकायदा इन चीज़ों के साथ रहती है, और मेरे ख्याल में ये ना उन लोगों के लिए एक सबक भी है जिनके साथ अगर हल्के फुल्के मामला चलते भी हैं तो वो उसको जहन पे सवार ना करें। हाँ खुरम, बेसिकली ना मैं भी एक बात कहना चाह रहा था कि खुरम उनके साथ ना कोई रूटीन में भी कोई काम होता है ना, तो वो उसको जिन्नास के साथ अटैच करके ना अपने दिमाग पे इतना हैवी करते हैं कि उनके साथ छोटा मोटा कोई भी डेली बेस पे मामला होता है वो कहते हैं कि हम पर जादू हो गया, तो ऐसी चीज़ों को ना इतनी जल्दी अपने दिमाग पर हैवी ना किया करें। हाँ जी, ये बात तो बाकी आपने बिल्कुल सही कही है कि इन चीज़ों को जो है ना हावी नहीं करना चाहिए अपने दिमाग पे। और दूसरी बात ये कि शाहिद उन्होंने कहा था कि जो बच्चे जब करते हैं ना कुछ छोटा। अल्लाह अकबर, क्या हुआ? खुरम ये हिला, ये गिलास पड़ा हुआ। ये हाँ, ये आपके फ्रेम में हिला खुरम, ऑन कैमरा हिला है, और सिर्फ हल्का सा ना इसकी वो कहते घूमा है हल्का सा। सरसराहट की तो थी आवाज इधर इस साइड पे, करते हैं ना कुछ छोटा। अल्लाह अकबर, क्या हुआ? खुरम ये हिला, ये गिलास पड़ा हुआ। करते हैं ना कुछ छोटा। अल्लाह अकबर, क्या हुआ?
खुरम ये हिला, ये गिलास पड़ा हुआ। देखें आप जो भी इधर मखलूक है, आप भी अल्लाह ताला की क्रिएशन हैं, मखलूक हैं, हम भी अल्लाह ताला की मखलूक हैं। बग़ैर नुकसान पहुँचाए अगर आप सामने आ सकते हैं तो अपने आप को ज़ाहिर करें। इसको उसके ऊपर रख दें, ये इसके ऊपर नहीं, किसी और चीज़ को। शायद इधर से आवाज़ आई। जैसे कोई भागता नहीं है, कोई भाग के खुरम, वाकई मैं देख रहा हूँ कि उन्होंने रात के टाइम भी सफाई ऐसे की हुई है, बिल्कुल साफ सुथरा है घर। मैं ये बात कर रहा था कि उन्होंने बताया कि जब कोई बच्चा जो है कोई पेशाब वगैरह कर देता है तो ये उसको भी बर्दाश्त नहीं करते और फौरन से पहले जो है ना मसले हो जाते हैं बच्चों के साथ भी। खुरम उन्होंने जो जिस बाबा जी ने हमें सारी वो उनके साथ जो मामला पेश आए हैं उन्होंने लाइट नीचे करें तो वो बताया, उन्होंने को बोला कि हमारे बुजुर्ग के पास जिन्नात मोकलात थे, वो जो लोगों के मसले भी हल करते थे, तवीज़ आगा करते थे। क्योंकि मैंने सुना कि जिस इंसान या जिस बंदे के पास ऐसी चीज़ें हो ना, उसके जाने के बाद वो चीज़ें आज़ाद होती हैं। और वो जिस तो जगह हमारे साथ पहले भी एक प्रोग्राम में हो चुका हुआ है, शायद अगर आपको याद हो कि ये हमारे साथ ही हो चुका हुआ ये प्रोग्राम में। हाँ, लेकिन जैसे कि उन्होंने वो तो होती है ना चीज़ें, उन्होंने गलत काम के लिए रखी होती हैं कि लोगों ने, उन्होंने वो क्या करते थे, लोगों के मसाइल हल करते थे, तो वो ऐसी चीज़ें लोगों को तंग करती हैं। फिर मतलब कि जैसे वो बुजुर्ग चले गए तो उन्होंने बोला कि वो जगह पर रहते थे। एक मिनट आवाज़ आई है, शाहिद क्या उखरम पे आवाज़ आई है कोई अजीब, मेरे ख्याल में यही गिरा है। वो तंग करती हैं फिर मतलब कि जैसे वो बुजुर्ग चले गए तो उन्होंने बोला कि वो जगह पर रहते थे। एक मिनट आवाज़ आई है, वो तंग करती हैं फिर मतलब कि जैसे वो बुजुर्ग चले गए तो उन्होंने बोला कि वो जगह पर रहते थे। एक मिनट आवाज़ आई है, ये आवाज़ सुन रहे, क्या आप अपना वजूद जो है कैमरे के आगे ज़ाहिर कर सकते हैं? अल्लाह अकबर, शाहिद आपने चेक किया कि जैसे ही मैंने साइन मांगा है फ़ौरन यहाँ पे आवाज़ आई है, मेरे ख्याल में ये गिरी है। हाँ खुरम, ये मैंने देखा था पहले एंट्रेंस पे, ये सीढ़ी के ऊपर पड़ी हुई थी। मेरे ख्याल में कोई ऐसा मामला भी नहीं कि कोई ऊपर गया हो या अल्लाह अकबर।
ये पत्थर पत्थर है, इधर उड़ के उधर गया। कहीं ऐसा तो नहीं कि वॉशरूम में जाने से कोई हो भी सकता, क्योंकि ये बिल्कुल इधर पड़ा हुआ था मेरे पास ही पड़ा हुआ था। नहीं नहीं, मेरे पास, मेरे सामने पड़ा हुआ था, इधर से उड़ के आपकी तरफ गया। मुझे इतने याद है कि मैंने जब साइन मांगा है कि आप क्या सामने आ सकते हैं, तो यहाँ हलचल हुई है। हलचल हुई है।